हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप सब एकदम बढ़िया होंगे। और सर्दियां शुरू हो चुकी है तो हमारी सेहत का भी तो ध्यान रखना ज़रूरी है ना। तो इसके लिए हम आज बनाएंगे ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ये है मगज के बीज और ये है बादाम। और इसके बाद मैंने लिए है नारियल का बुरादा और ले लेंगे काजू, किशमिश और अखरोट। तो इसके साथ ही हमने यहाँ पे खजूर भी लिए हैं, तो हम खजूर का भी यूज़ करेंगे। इसमें हम और किसी प्रकार का मीठा नहीं डालेंगे, सिर्फ हम इसके खजूर का यूज़ करके ही बनाएंगे इसको। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पैन गरम कर लिया है। इसके अंदर डाल देंगे हम देसी घी, जो हमारे घर में बनता है ना देसी घी, बिल्कुल वैसा ही हमें वही घी लेना है। ये कम से कम 1 से 1.5 चम्मच लेना है हमें। घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे बादाम, क्योंकि बादाम में प्रोटीन, विटामिन और कैल्शियम, फाइबर समेत बहुत ऐसी पौष्टिक तत्व है इसके अंदर, जिससे खाने से हमारी सेहत है ना बहुत अच्छी हो जाएगी। और इसको रोज़ाना खाने से दिल की जो सेहत है ना वो बहुत अच्छी रहती है। तो हमें सुबह सुबह बादाम को भिगोकर खाना चाहिए, हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तब तक कोई न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी जो न्यू वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और इसके बाद हम डाल देंगे इसके अंदर अखरोट, जो कि हमारे दिमाग को तेज़ करता है, हमारे दिल की सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। और अगर किसी का वज़न ज़्यादा बढ़ गया है तो उसको भी मेंटेन रखता है, ये उसको भी कम करता है। और हमारे पाचन की प्रक्रिया है उसमें भी काफ़ी हद तक सेहतमंद होता है ये। और अच्छे से भुनने के बाद इसके बाद हम डाल देंगे इसके अंदर काजू। काजू हमारे हार्ट के लिए अच्छा होता है, हमारी आंखों की रोशनी बढ़ाने में भी काफ़ी मददगार होता है। और इससे हमारे पाचन शक्ति भी अच्छे से होती है। और ये हमारी स्किन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा गुणकारी है। तो हम इन सभी को अच्छे से भून लेंगे अच्छे से। और ये डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो अच्छे से भुनने के बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में अच्छे से निकाल लिए हैं। और इसके बाद हम इसी घी के अंदर डाल देंगे बीज, जो हमने मगज के बीज लिए हैं ना, वही हम इसके अंदर डाल देंगे। और मगज के बीज से हमारी आंखों की रोशनी में बहुत फ़ायदेमंद होता है। इससे हमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में मिलता है और इससे हमारा जो ब्लड प्रेशर है ना वो कंट्रोल होता है। और तनाव में जो किसी को तनाव की समस्या होती है उससे ये दूर हो जाती है। और सर्दियों के लिए ये रामबाण है और इससे हमें सर्दी नहीं लगती। तो इसे हमें सर्दियों में खाना चाहिए, अच्छा होता है ये हमारे शरीर के लिए। तो हमने इसको भी अच्छे से भून लिया है और इसको अब हम बाहर निकाल लेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पे 1 चम्मच और घी का यूज़ किया है। इसके अंदर अब हम डाल देंगे किशमिश। किशमिश में ऐसी एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो हमारे मुंह के बैक्टीरिया को ख़त्म करते हैं, हमारे पेट में जो दिक्कत होती है उसको ठीक करते हैं। और अगर किसी को एसिडिटी की प्रॉब्लम हो तो इससे वो कंट्रोल हो जाती है। और कोलेस्ट्रॉल के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये, और वज़न घटाने में भी काफ़ी अच्छा है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दी थी खसखस। ये हड्डियों के लिए अच्छी होती है, इससे हार्ट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है, हमारी त्वचा के लिए फ़ायदेमंद होती है और हमारे ब्रेन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो इन दोनों को हमने अच्छे से भून लेना है।
हमें ये लो फ्लेम पे ही करना है। अगर हम ज़्यादा कर देंगे हाई फ्लेम पे तो ये जल जाएगा और इसका टेस्ट काफ़ी गंदा आएगा। तो इसके बाद मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा डाल दिया है इसके अंदर। तो आप मेरे को बताना कि नारियल के बुरादे खाने से क्या क्या हमें सेहत में अच्छा फील होता है। प्लीज़ कमेंट्स में ये ज़रूर बताना इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। और आप भी इन ड्राई फ्रूट्स के लड्डू को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना। ये सर्दियों में बनाने से हमारी पूरी सर्दी में हमें कोई खांसी, जुकाम, सिर दर्द, पेट दर्द या जोड़ों में दर्द या फिर कुछ और भी दिक्कत से हमारी सेहत बहुत अच्छी हो जाएगी। हमने इनको अच्छे से भून लिया है और अब हम इनको एक कटोरी में बाहर निकाल लेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पे 1 चम्मच और घी का यूज़ किया है। ये ज़्यादा से ज़्यादा 3 ही चम्मच है घी, सिर्फ हमें 3 ही चम्मच घी की ज़रूरत पड़ेगी इसके अंदर। और इसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिए हैं खजूर, जिसके मैंने अंदर से जो बीज है ना वो निकाल लिए हैं और छोटे छोटे टुकड़ों में इसको कट कर लिया है। और इसको भी हमें तब तक भूनना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। और खजूर खाने से हमारे पाचन में फ़ायदेमंद होता है ये खजूर। और हमारी जो सूजन है, अगर किसी को कुछ लग जाए, वहाँ पे सूजन आ जाए, तो उसको भी काफ़ी कम करता है। हमारे कब्ज में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है ये और दिल की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है ये। तो हमें खजूर खाने चाहिए। तो देखिए काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं ये। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर ज़रूर करना, ताकि ये सभी फ़ायदे उनको भी पता चले और वो भी ये ड्राई फ्रूट्स वाली रेसिपी को बनाएं, जिससे उनकी सेहत अच्छी रहेगी। सर्दियों में उनको कोई भी तकलीफ़ नहीं होगी। तो प्लीज़ इसे शेयर कर देना। और ये अच्छे से भून चुके हैं, ये काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। और अब हम इन सभी को जो हमने भूना था, इन सभी ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर लेंगे। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसमें किसी प्रकार का अलग मीठा यूज़ नहीं किया है, ना ही हमने इसमें गुड़ का यूज़ किया है, ना ही हमने इसमें चीनी का यूज़ किया है। हमने सिर्फ यहाँ पे खजूर का यूज़ किया है मीठे के लिए। तो हम इसमें थोड़ा सा हनी डाल देंगे। ये मैं यहाँ पे 1 चम्मच डाल रही हूँ अंदाजे से। हनी इसके अंदर डालना इम्पोर्टेंट है, इससे जो लड्डू है ना उनको अगर आप लड्डू की शेप देना चाहते हो तो वो आसानी से हो जाएगा, लड्डू की शेप आसानी से आ जाएगी। और इसे अच्छे से दोनों हाथों से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे लड्डू बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ये ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं और इसके मैं यहाँ पे लड्डू बना रही हूँ। तो ये देखिए ये बन गया है हमारा ड्राई फ्रूट्स का लड्डू। ऐसे ही हम सभी ड्राई फ्रूट्स के लड्डू बना लेंगे।
तो गाइज़ हमारे ड्राई फ्रूट्स के लड्डू बनकर तैयार हैं। आई होप ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि और लोगों को भी पता चले इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और हमें इसको सर्दियों में क्यों खाना चाहिए। तो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। हम ऐसी ही अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। हर हर महादेव।